وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله واستغفروا الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله واستغفروا الله اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ بنعمتہ تتم الصالحات لا حول ولا قوۃ الا باللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا انسان بنایا اپنے نبی کا امتی بنایا اور باشعور بنایا شروع سے ایک بات سنتے آئے کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے حقیقت بھی یہی ہے اس کے ارد گرد باطل ہے آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے نکاح عبادت ہے ان نکاح من سنتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ معروف روایت ہم شروع سے سنتے آئے لیکن کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پہ غور کرتے ہوئے نکاح کو عبادت سمجھتے ہیں آج کی اس نشست میں ہم دیکھیں گے کہ واقعی نکاح اگر ایک عبادت ہے تو کیا عبادت کے لیے کوئی طریقہ بھی ہے کیا اس کی کوئی شروط بھی ہیں کوئی قیود بھی ہیں بہت ساری چیزیں ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی کام جب بہت ہی مہذب طریقے سے ہوتا ہے تو اس کے کچھ قواعد اور ضوابط ہوتے ہیں ہمارے ہاں شادی کا تصور یا نکاح کا تصور آتے ہی کیا آتا ہے یہ ہم سب دیکھ سکتے ہیں لیکن حقیقت یہ ہے کہ نکاح عبادت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمیت ہر نبی نے نکاح کیا بلکہ پہلے دور میں تو ایک سے زیادہ شادیاں عام تھیں یعنی اللہ تعالیٰ نے اس میں ایک بہت خوبصورت سا تعلق رکھا ہے کہ کس طریقے سے ایک عورت اور مرد جائز تعلق قائم کریں تو نکاح ایک عبادت ہے نکاح ایک دوسرے کی ضرورت ہے جوان ہوتے ہی انسان کے اندر جو جذبات آتے ہیں ان سب کو دیکھیں تو اس سے عورت کو مرد اور مرد کو عورت کی کمپینین شپ کی ضرورت محسوس ہوتی ہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج مغرب میں نکاح کا تصور ختم کیا جا رہا ہے اور ان کے فٹ سٹیپ پہ چلتے چلتے ہم بھی اپنے ارد گرد اب یہ آوازیں سننے لگے کہ شادی ایک جھنجٹ ہے جب بغیر نکاح کے گزارا ہو سکتا ہے تو پھر شادی کیوں کریں نکاح شادی ذمہ داریوں کو لے آئے گی اور یاد رکھیے کہ دنیا میں ہمیشہ اس کے لیے دو مختلف رویے رہے جس میں سے ایک ایکسٹریم کیا ہوئی کہ یہ تعلق اچھا ہی نہیں ہے اور یہ عبادت میں خلل ہے اسی پہ پھر رہبانیت شروع ہوئی ننس کے غیر شادی شدہ رہنے کی بات شروع ہوئی اور پھر شادی کرنے کو عبادات اور اسی طرح کی چیزوں کے رستے کی رکاوٹ سمجھا گیا ایک دوسری ایکسٹریم بھی دکھتی ہے ہمیں اپنے ارد گرد کہ بغیر نکاح کے جو مرد چاہے جس عورت سے اپنی خواہش پوری کرے چاہے وہ محرمات سے ہو بیٹی سے کرے بیوی سے کرے
बीवी नहीं है तो किसी और औरत से कर ले, माँ से करे। वो कहते जानवरों में भी तो एक फ्री सेक्स और एक ओपन सेक्स का तसव्वुर है ना, तो फिर हमें क्या जरूरत है अपने ऊपर इतनी मुसीबतें डालने की। इस्लाम इन दोनों के बीच में एतदाल की बात करता है। दूसरे पारे की इब्तदाई आयात में अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसता लितकूनु शुहदा अलन्नास, हमने तुमको एक उम्मत वसत बनाया ताकि तुम दूसरों के ऊपर गवाह बन जाओ। तो जब एक इंसान इस जिम्मेदारी को महसूस करता है तो उसको यकीन हो जाता है कि उसका रब उनसे उसे क्या चाहता है। तो इन सारी चीजों को समझने के दौरान हमें इस चीज को बहुत ही अच्छी तरह से समझना है कि आज हम थोड़ा सा एक मुख्तसर से ओवरव्यू कर लें कि निकाह है क्या और कैसे होगा और बाकी चीजें। फिर इंशाल्लाह आपको एंड पे सवालात का मौका भी दिया जाएगा और आपको फिलबदी साथ ही साथ इसका जवाब भी मिलता जाएगा, क्योंकि जितना ज्यादा आप इन चीजों को करीब से समझेंगे उतना समझेंगे। मुझे तो इतना पड़ता है कि कुछ लोग ये जुमला बोलते हैं, मुझे समझ नहीं आती कि लोग शादी क्यों करते हैं। अगर आपको अपनी जिंदगी में कुछ चाहिए तो ये बिना शादी के क्यों नहीं हो सकता। जी, ये गैर मुस्लिम नहीं, मुस्लिम बोलते हैं, और मैं नाम ना लूं तो भी आप समझ जाएंगे कि एक नाम जो पिछले कई सालों से मगरिब को बड़ा पसंद और एक मुसलमान बच्ची, कैसे वो पाकिस्तान के एक पहाड़ी इलाके से निकली और फिर लोगों ने उसको हाथों हाथ लिया। आज वो ये बात लंदन डेली पाकिस्तान ऑनलाइन, आप जाके खुद भी पढ़ना चाहें तो पढ़ ले, उस अखबार में ये जुमला बोलती हैं कि वो यकीन के साथ नहीं कह सकती कि वो जिंदगी में कभी शादी भी करेंगी। जी बिल्कुल, और आपको तक इनको नोबल इनाम मिल चुका है। वेस्ट इस तरह से इनका इनकी पजीराई करता है कि जैसे शायद सबसे अच्छी मुसलमान यही है, और इसी बच्ची ने अपने माँ बाप को बदनाम करते हुए ये इंटरव्यूज दिए। वो मैगजीन है, एक बहुत लंबा इनका इंटरव्यू छपा था जिसमें इन्होंने कहा कि मेरे वालदैन ने पसंद की अरेंज मैरिज की थी और वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे और बाकी काम दोनों के वालदैन ने कर दिया, और इन्होंने ये तक कहा कि वो कभी शादी नहीं करेंगी। मुझे नहीं समझ आती कि लोग शादी क्यों करते हैं, क्यों करना चाहते हैं। अगर आपको एक शख्स अच्छा लगता है तो आपको शादी के कागजात पर दस्तखत कराने की और करने की क्या जरूरत है। आखिर क्यों एक पार्टनरशिप बगैर किसी डॉक्यूमेंटेशन के नहीं हो सकती। आप देखिए कि ये जुमले मैं नाम लिए बगैर क्यों बता रही हूं कि आप ये ना कहने लग जाएं कि आप शायद वेस्ट में रहती हैं और आप वेस्टर्न माहौल की बात करती हैं। ये ईस्टर्न माहौल से उठकर आई हुई बच्ची आज पूरी दुनिया को इस्लाम का वो रूप दिखाना चाहती हैं जो दूसरे नहीं जानते होंगे, और इसी तरह से और बहुत कुछ है जिसका इस वक्त ना वक्त है ना कोई बात है, लेकिन ये हकीकत है कि आज मुस्लिम यूथ भी शादी से दूर होने लगी, और शादी का इश्यू जो एक सरासर इबादत था और एक इंसानी नस्ल की तरवीज का जरिया था, उसको आज धमा चौकड़ी और कुछ रसूमात का पलंदा और ना समझ में आने वाली बातों का मजमुआ बना दिया गया। जब आप शादी का लफ्ज सुनते हैं तो आपके जहन में क्या आता है? धूम धड़क्का और कपड़े, जेवर और गाना बजाना। क्या आज हमने शादी को इतना मुश्किल करके क्या शादी के रास्ते में रुकावट नहीं खड़ी कर दी? कितना खूबसूरत ये ताल्लुक था, लेकिन लोग इसको किस तरीके से लेते हैं ये आप और मैं किसी से पूछने के मोहताज नहीं। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत है इब्न माजा में 1846, कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन निकाहु मिन सुन्नती फमन लम यामल बिसुन्नती फलैसा मिन्नी वतज़व्वजू फइन्नी मुकासिरुन बिकुमुल उमम। निकाह मेरी सुन्नत और मेरा तरीका है, तो जो कोई मेरी सुन्नत पर अमल ना करे वो मुझसे नहीं, इसलिए तुम लोग शादी करो
और मैं तुम्हारी कसरत की वजह से दूसरी उम्मतों पर क्यामत के दिन फख्र करूंगा, और जो साहिब इस्तेतात हों वो शादी करें, और जिनको शादी की इस्तेतात ना हो वो रोजे रखें, इसलिए कि रोजा इसकी शहवत को कुचलने का जरिया बनेगा। अब ये रिवायत बचपन से कई बार सुनी और पढ़ी होगी आपने भी, मैंने भी। क्या कुरान सुन्नत में निकाह की रग़बत दी गई है? क्या तरगीबात दी गई हैं? बिल्कुल दी गई हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से जो दीन दिया गया ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत अल्फाज का नहीं आमाल का मजमुआ है। मजमुआ ज़िवायत किताब में पेज नंबर 328 जिल्द 4 में एक रिवायत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, मिस्कीन वो है जिसकी बीवी ना हो। लोगों ने अर्ज किया, अगरचे वो बहुत माल वाला हो तब भी वो मिस्कीन है? आपने फरमाया, हाँ बहुत माल वाला हो फिर भी। फिर फरमाया, मिस्कीन है वो औरत जिसका शोहर ना हो। लोगों ने अर्ज किया, अगरचे वो बहुत मालदार भी हो तब भी वो मिस्कीन है? तो आपने फरमाया, हाँ अगरचे वो माल वाली भी हो। बात तो सच है, इसी को जहन में ले आइए। तो आज आप देखिए कि हमारे कल्चर में किस तरीके से इस चीज को पीछे कर दिया गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह की बहुत रग़बत दिलाई। याद रखिए कि निकाह करने से दीन और दुनिया के बहुत सारे काम दुरुस्त हो जाते हैं। इंसान अपने जाती कामों से अपने आप को फारिग करके पुरसकून होकर जिंदगी गुजारने का एक बड़ा खूबसूरत सा मकसद लेकर जीता है। निकाह के जरिए से औरत के और मर्द के बीच में जो रग़बत और मोहब्बत डाली जाती है, उसके बाद फिर मर्द माल कमाए कुछ और करे वो भी फिक्र हो जाता है। वो राहत और बेफिक्री हासिल होती है जो माल के जरिए से लोग लेना चाहते हैं, वो निकाह के जरिए से मिल जाती है। फिर इसी तरह आप देखिए कि निकाह शर्मगाह के गुनाहों से बचाव का जरिया बनता है। वक्त के साथ जिंदगी में इंसान को मुख्तलिफ किस्म की तलब होती है। बच्चा पैदा होता है तो उसके मुंह में दांत नहीं रखे गए क्योंकि जरूरत नहीं थी, और मां के लिए मुश्किल होती है अगर बच्चे के मुंह में दांत होते। आहिस्ता आहिस्ता जब दूध से ठोस चीजों पर जाता है इंसान, तो अल्लाह ताला उसको दांत देते हैं। और मैं तो हैरान होती हूँ कि 7 साल की उम्र में वो दूध के दांत गिर जाते हैं और दूसरे दांत दिए जाते हैं। गोया के अल्लाह को पता था कि सब बच्चे ही चीनी खाएंगे, मीठा खाकर कभी चॉकलेट की सूरत में और कभी कुछ दांत खराब करेंगे। तो अगर वही दूध के दांत होते तो हो सकता है हमारे 20-22 साल की उम्र में उतर जाते। अल्लाह ताला नए दांत दिलवा देता है। जो रब एक बच्चे की माँ के पेट से जरूरियात को सामने रखते हुए उसका ख्याल करे, तो क्या वो फिर उसके जिस्म में मुख्तलिफ तब्दीलियों का ख्याल ना करे? वक्त के साथ साथ जो चीज जरूरत होती है, जिस चीज की जरूरत होती है, अल्लाह सुब्हान तआला वो पेश कर देते हैं। बिल्कुल इसी तरह बलूगत के साथ ही इंसान के जिस्म में कुछ तब्दीलियां आती हैं, तो लिहाजा जवानी की जरूरत निकाह है। ये नहीं कहा गया कि निकाह करोगे तो तुम गुनाहगार हो जाओगे और ये होगा वो होगा, नहीं। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी के साथ हम निकले, हम जवान थे, हमारे पास शादी वगैरह उमूर में से किसी चीज की तक कुदरत नहीं थी। और आप यहां याद रखिए कि शादी का सारा खर्चा, शादी का सारा मामला मर्द के जिम्मे होता है। आज भी आपको जहां भी इस्लाम का रंग दिखेगा वहां यही होगा। हमारे यहां तो बचपन से यही कहते रहे, फलां की बेटी की शादी है, क्या उस पर ज़कात का पैसा लगेगा? हालांकि बेटी की शादी पे ज़कात के पैसे की जरूरत क्या है? ये जरूरत अगर पड़ती किसी को तो ये पड़नी थी उस वक्त जब वो बेटे की शादी करता। आने वाली बीवी के खाने पीने से लेकर उसके रहने सहने, उसका कमरा, उसके लिए कोई अगर जरूरत की चीजें, इसका मुकल्लफ मर्द है। लेकिन हम आज उस चीज से तो बहुत दूर, कोसों दूर हो गए। कई साल तक हमने खूब लंबे चौड़े जहेजों की लिस्टें भी बनाई और मर्द औरत के घर से जाकर ना सिर्फ यह कि लड़की को लेकर आता है बारात की सूरत में, बल्कि फिर खूब दावतें भी उड़ाई जाती हैं। अब इस दौर में उसका एक और ड्रॉबैक देखिए कि जब थक गए ना तो अब दो दावतों को एक दावत कर दिया, आधे पैसे लड़की वाले डाले आधे लड़के वाले, क्योंकि लाखों का खर्चा है।
अच्छा, तो फिर उसमें से क्या निकला? वलीमा निकल गया। और एक ही दिन को रिसेप्शन का दिन बनाकर औरत और मर्द दोनों को इकट्ठा कर दिया और साथ ही वलीमा कर दिया। क्या तकल्लुफ था अगर एक दिन पहले लड़की को निकाह करके लड़के के साथ भेज दिया जाए और अगले दिन फिर आप उसको वलीमा के जो मर्जी के। बहुत अच्छी बात है। यानी एक किस्म की जंग है कि हर सुन्नत को कतक कला कमा करना, सुन्नतों को खत्म करना। तो अल्लाह के नबी ने जब मर्दों से कहा कि तुम शादी कर लो, तो उन्होंने कहा अल्लाह के नबी कुदरत नहीं है। तो आपने क्या फरमाया कि जवानों की जमात तुम्हारे ऊपर निकाह लाजिम है, क्योंकि ये निकाह को नीची करने वाला और शर्मगाह की हिफाजत करने वाला। फिर तुम में से अगर कोई निकाह की इस्तेदात ना रखता हो तो इस पर रोजे का एहतमाम जरूरी है, क्योंकि रोजा उसके लिए ढाल है। ये सुनन तिर्मिजी की रिवायत है 1081। तो मर्दों को, जवान लड़कों को और इसी तरह ऑफ कोर्स लड़कियों को भी बिला वजह निकाह से दूर नहीं रहना चाहिए। और एक और वजह, बेनिकाह आदमी शैतान का भाई और आलाकार है। यानी जो शादी नहीं करता ना, तो शैतान उस पर बहुत जल्दी हमला करता है। आप देखिए, हमारे यहाँ एक लफ्ज मारूफ है, छड़े। लोग तो घर भी नहीं किराए पे देते छड़ों को, कहते नहीं अकेले लड़के रहते हैं, पता नहीं कैसे रहेंगे, क्या होगा। इज्जत कहाँ होती है? आप किसी शादी में जाएं, पहले आज से 10-15 साल पीछे जाइए, जब शादियों के मौके पे खानदान के लोग रहने आते थे। अब तो बाहर से भेज देते हैं ना, फुलां मार्की और फुलां शादी हाँ घर है वहां आइएगा, और बाहर ही रातों रात सफर करके आते भी और जाते भी है। नहीं नहीं, अपने ही घर रहेंगे। एक वक्त तक शादी का मतलब ये था पूरा खानदान इकट्ठा होता था घर में, और वो सबसे मजे के दिन होते थे। एक दो दिन पहले, एक दो दिन बाद जागना, खाना पीना, एक दूसरे के दुख दर्द सुनना समझना। वहां भी आप देखिए, जो अकेले लड़के या लड़कियां ना, उनको कोनों खुदरों में डाल देते थे, जमीन पे बिस्तर किए, मोहम्मदी बिस्तर है, सब सोएंगे। लेकिन अगर कोई कपल आ जाता और स्पेशली कोई बाहर का दामाद या कोई इसी तरह से, तो फिर उनको कमरे दिए जाते थे। हमेशा याद रखिए, इंसान अपने कपल के साथ बाइज्जत होता है, लेकिन क्या किया जाए उसका कि जिसने चीजों को मुश्किल कर दिया। फिर इसी तरह उजर ना होने के बावजूद निकाह ना करना और इसे इबादत या फजीलत समझना, ये रहमानियत के जुमरे में आता है, जो इस्लाम में कतन जायज नहीं है। कई लोग ऐसे, और अल्लाह के नबी के पास जो लोगों ने आकर कहा कि हम शादी नहीं करेंगे और हम रात को सोएंगे नहीं, वो हदीस आप सब कई बार सुन चुके हैं, क्योंकि आपने लोगों को ऐसी कोई बात नहीं कही, आपने अपनी मिसाल दी। आपने क्या फरमाया? निकाहु मिन सुन्नती फमन लम यामल बिसुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत पर अमल नहीं करता वो मुझसे नहीं है। वो मारूफ रिवायत अगर आप देख ले, तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हो, अब्दुल्ला बिन अमर बिन अलास और उस्मान बिन मजून, अल्लाह के नबी के अजवाज मुतहरात के घरों की तरफ आपकी इबादत के बारे में पूछने आए। देखिए वो क्या पूछते थे कि अल्लाह के नबी की इबादत क्या थी। जब उन्हें अल्लाह के नबी का अमल बताया गया, तो उन्होंने इसको कम समझा और कहा कि हमारा अल्लाह के नबी से क्या मुकाबला, आपकी तो अगली पिछली लग्जिशें माफ हो चुकी हैं। इनमें से एक ने कहा कि आज से मैं हमेशा रात भर नमाज पढ़ा करूंगा। दूसरे ने कहा मैं हमेशा रोजे से रहूंगा, कभी नागा नहीं होने दूंगा। तीसरे ने कहा कि मैं औरतों से जुदाई इख्तियार कर लूंगा। इतनी बातें हो रही थी कि अल्लाह के नबी तशरीफ लाए और इनसे पूछा, क्या तुमने ये बातें कही हैं? सुन लो, अल्लाह की कसम, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं तुम सबसे ज्यादा डरने वाला हूँ, मैं तुमसे ज्यादा परहेजगार हूँ। लेकिन अगर मैं रोजे रखता हूँ तो इफ्तार भी करता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ तो फिर मैं रात में सोता भी हूं, और मैं औरतों से निकाह करता हूं। फमन रगिबान सुन्नति फलैसा मिन्नी, मेरे तरीके से जिसने बेरगबती की वो मुझसे नहीं। ये सही बुखारी की रिवायत 5063 है। तो इससे क्या पता चलता है कि निकाह इबादत है। आज जो हो रहा है वो तो जरा सा बाद में बात करते हैं हम, लेकिन थोड़ा सा पहले कुरान सुन्नत में इसका मुकाम तो देखिए, ताकि ये कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो ना कि शादीशुदा जिंदगी को गुनाहगारी है, ये टाइम वेस्टर है। लोग आज भी कहते, लो जी उनको क्या लगे, वो तो बीवी बच्चों के लिए लगे हुए, और उनकी क्या बात करें, वो तो बस अपने शौहर का ही ख्याल रखती हैं। देखिए आज इतनी बड़ी मिसकॉन्सेप्शन है ये कि जो लोग अपने घर चला रहे हैं, अपने घरों में सुकून है, शौहर कमाने गए हैं, मेहनत करके लाते हैं, बच्चों के लिए कमा कर ला रहे हैं, वो तो जी बेकार है, उनको तो जी कुछ ना पढ़ना आता है, ना पढ़ाना आता है, ना कुछ ना कुछ।
और इसी तरह वो औरतें जो सारा दिन घर की सफाई सुथराई करती हैं, खाने पकाती हैं, घर को साफ रखती हैं, वो तो जिंदगी जाया कर रही हैं। कतन ये दुरुस्त नहीं है, कॉन्सेप्ट चेंज करने की जरूरत है। देखिए, इबादत का एक रंग होता है, एक रूप होता है। एक मौके पे एक इबादत है तो एक मौके पे एक और इबादत है। अल्लाह के नबी ने तो औरत और मर्द, शोहर बीवी के ताल्लुक को इबादत कहा था। सही बुखारी की एक रिवायत में आते 1977 में अब्दुल्ला बिन उमर से सुना कि अल्लाह के नबी को पता चला कि मैं तो मुसलसल रोजे रखता हूँ और सारी रात इबादत करता हूँ। अब या तो अल्लाह के नबी ने किसी को मेरे पास भेजा या खुद मैंने आपसे मुलाकात की, दोनों में कोई भी बात होगी। आपने पूछा क्या ये खबर सही है कि तू मुतवातर रोजे रखता है, यानी रोज ही तरह रोजा होता है और एक भी नहीं छोड़ता, और रात भर नमाज पढ़ता रहता है। रोजे भी रख और बेरोजा भी रह, इबादत भी कर और सो भी, क्योंकि तेरी आंख का भी तुझ पर हक है, तेरी जान का भी तुझ पर हक है, तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है। अब्दुल्ला ने कहा कि मुझ में इससे ज्यादा की ताकत है। आपने फरमाया फिर दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह रोजा रखा कर। उन्होंने कहा वो किस तरह, तो फरमाया कि दाऊद अलैहिस्सलाम एक दिन रोजा रखा करते थे और एक दिन रोजा छोड़ देते थे। ये सही बुखारी की रिवायत 1977 है। तो क्या पता चला कि हमारा दीन एक मोतदल दीन है। जब सहाबे कराम ने इंसानी फितरत से हटकर अलग रास्ता इख्तियार करना चाहा, तो आपने गुस्से का इजहार फरमाया, तो ये सुन्नत पर अमल ना करने की सजा है। दूसरी बात देखिए कि जिस चीज को वो नेकी समझ रहे थे, आपने इनको बताया कि इस अमल से वो इस्लाम के करीब नहीं बल्कि दूर होंगे, और शैतान के जो वसवसे हैं उनमें उलझकर तकलीफ उठाएंगे, जिनसी शहवत से जंग में खुद को उलझाए रखेंगे। तो सुन्नत की पैरवी ना करने का नुकसान कि इंसान डिस्टर्ब होगा। फितरी जिंदगी गुजारिए। आप कभी दीन के नाम पे गैर फितरी काम करते हैं? लोग कहते हैं जी मियां दीन पे नहीं थे, मियां बाहर के मुल्क में हैं, मैं अपने बच्चों को लेकर इधर चली गई हूँ, अब मैं इनको नेक बना रही हूँ। नहीं बना सकेंगी आप। याद रखिए, भूख लगी हो तो पहले खाना खाइए, फिर आपको नमाज में भी मजा आएगा। क्यों कहा कि ईशा और आशा जमा हो तो पहले खाना खा लो। फितरी जरूरतें पूरी होती हैं तो फिर बाकी कामों की तरफ ध्यान जाता है। नींद आई हो तो नमाज भी सही नहीं पढ़ी जाती। अल्लाह सुब्हान व तआला ने निकाह के जरिए एक अंदर की भूख को भी खत्म किया है, दूसरा जिम्मेदारी है। फिर एक बड़ी चीज देखिए कि निकाह खानदान को वजूद बख्शता है। आज दुनिया में कितने लोग हैं, चलिए हम कहते हैं कि 2.25 बिलियन मुसलमान हैं, तो किसी कपल का की शादी के नतीजे में पैदा हुए ना, क्योंकि अभी मुसलमानों में हम नहीं कह सकते कि वो दौर आया है कि जहां बगैर निकाह के बच्चों को फिर लोग तस्लीम भी कर लें। कोई ऑप्शन एक दो एक आधा केस होगा। अल्हम्दुलिल्लाह 2 बिलियन मुसलमान जो इस वक्त, वो निकाह शुदा जिंदगी का नतीजा, तो निकाह खानदान को वजूद बख्शता। अल्लाह ताला कुरान पाक में सूरह फुरकान आयत 54 में ससुराल का नाम लेते हैं, वहुवल्लज़ी खलक मिनल माई बशरन फजअलहू नसबन वसिहरा वकान रब्बुका क़दीरा। और वही है जिसने पानी से एक बशर पैदा किया, फिर इससे नसब और ससुराल के दो सिलसिले अलग से चला दिए। तेरा रब बड़ी ही कुदरत वाला। लफ्ज ससुराल या नसब कुरान में आ जाए तो बताइए फिर निकाह इबादत नहीं होगा। हाँ, कुरान और सुन्नत में निकाह की कुछ शराइत रखी गई, ऐसी जरा अपने लिए दोहरा लेते हैं। इजाबो खुलू कबूल है, दोनों तरफ से बोलकर या यकीनी तौर पे इसका इजहार किया जाएगा कि हमें ये निकाह कबूल है। फिर दो गवाह चाहिए। निकाह में औरत के लिए वली की मौजूदगी है, यानी बाप। बाप फौत हो चुके हैं तो भाई, करीब के वली के होते हुए दूर का वली नहीं चलता। ये नहीं हो सकता कि अब्बा नहीं मान रहे तो मामू को ले जाकर निकाह करा लिया, और कोर्ट मैरिज को तो इस्लाम कोई अहमियत नहीं देता। फिर निकाह का ऐलान कीजिए। छुपा हुआ निकाह निकाह नहीं होता, दावत वलीमा है। चाहे आप औलिम भी शातिन पे अमल करें या सत्तू घोल के पिला दें, और फिर मेहर की अदायगी और खुद बह निकाह, ये इस्लाम का एक पूरा प्रोसेस है। देखिए नमाज है ना, तो रुकू क्याम सजदा जलसा जलसा इस्तराहत, ये टर्म्स है ना, एक खास तौर तरीके से नमाज पढ़ते हैं ना। देखिए कि जब अल्लाह ने नमाज का तरीका बता दिया, और नमाज भी इबादत है, तो निकाह अगर इबादत है
तो फिर उसका तरीका नहीं होगा। तो अल्लाह के नबी ने जब अपने सहाबी को मशवरा दिया था ना कि औलिम बिशातिन वलीमा करो, चाहे एक बकरी से ही हो, इससे आपको वलीमे की दावत की भी अहमियत समझ आती है और दूसरी बात इसे ये भी समझ आती है कि ये खर्च मर्द की तरफ से होगा, ऐलान करना चाहिए। सही मुस्लिम की रिवायत से पता चलता है 3491 कि आपने ये बात अब्दुर्रहमान बिन औफ को की थी। आपने उनको जब देखा कि उनके जिस्म पे एक रंग है तो पूछा क्या हुआ, का निकाह किया, खजूर की गुठली के बराबर यानी मेहर दिया, तो आपने कहा अच्छा फिर वलीमा करो, चाहे एक बकरी से ही करो। अब सवाल पैदा था कि इस्लाम में निकाह के लिए उम्र की क्या शराइत है। बहुत सारे लोग उम्र की बात करते हैं, तो पहली बात देखिए कि इस्लाम में निकाह के लिए बलूगत की शर्त रखी हुई है। अब इसमें फिकी बातें डिटेल्स पे नहीं जा रही, इस पे हमारा निकाह ए टू जी पूरा सिलसिला है, आप उससे फायदा उठा सकते हैं, ऐप के ऊपर भी है और बाकी सीरीज में मौजूद है। शादी के मौजू पे तो बेशुमार बातें हैं। आज तो बेसिकली मैं जिस चीज पे आपका जहन लाना चाहती हूँ ना, वो आज जो एक उचटता हुआ सा अंदाज है ना शादी के नाम पे, एक झंझट है जी, कौन पढ़े जी, किसी ने कहा ये क्या है, एक तीसरी टांग अपने साथ लगा लो, खुद अच्छे भले जहां मर्जी जाओ, शादी के बाद तो आप बाउंड हो जाते हैं। हाँ, और बास कहते हैं कि जी हमसे इतना काम नहीं होता, कोई कहता है अफोर्ड नहीं कर सकते, कई ऐसे लोग हैं। तो असल में मैं आपसे इस पे बात करना चाहती हूँ, क्योंकि निकाह के मकासद और फवायद देखे तो बहुत सारे हैं। निकाह बजाते खुद इताअत और इबादत है और नफिल इबादत से अफजल है, फिर तकवा हासिल होता है निकाह से। जारी बात है कि जब एक अल्लाह के नाम पर रिश्ता जुड़ता है तो मर्द बीवी को और बीवी मर्द के हकूक पूरे करने में अल्लाह से डरती है, फिर जिनसी तस्कीन का जरिया जो फितरी है, ना गुना है ना बुरी है ना शर्मिंदगी है। शोहर का अपनी बीवी से मोहब्बत करना कोई बुरी बात नहीं, हमने सारी मोहब्बत फिल्मों में देखी बस, और जहां शादी हुई या दोनों मर गए वहां फिल्म खत्म हो जाती, यानी देर इज नो रोमांस आफ्टर मैरिज, यही कहना चाहिए, जैसे देर इज नो लाइफ आफ्टर डेथ वाला एक असूल था। फिर औलाद का हसूल, ओनली वे टू गेट किड्स इज निकाह। उम्मत मोहम्मदिया के अफराद में इजाफा होगा, अल्लाह के नबी फखर करेंगे। फिर तिब्बी तौर पर जिस्मानी अमराज से बचाओ। फिर आप देखिए, एक मर्द जब अपने घर में आता है और उसकी जो जाती जरूरियात है वो बीवी सारी पूरी कर चुकी है, घर भी साफ है, खाना भी गर्म है और उसके कपड़े भी धुले पड़े हैं, कितना आराम और राहत उसको मिलेगा। और इसी तरह एक मर्द एक औरत बिचारी बाहर जाए, कमाए, खाए, पिए, फिर उसके बाद आकर घर में भी अपने लिए कुछ करे, कितना थकेगी। आज औरत को बाहर तो लोगों ने आजादी दी, लेकिन वो उसकी आजादी का खात्मा था। नतीजा क्या निकला कि औरत जो थी वो बिल्कुल मशीन बन गई। तो औरत मर्द वाले काम करेगी तो थकेगी, मर्द औरत वाले काम करेगा तो थकेगा, दोनों को सुकून चाहिए। और अल्लाह ने जो ऑपोजिट जेंडर की मोहब्बत रखी है ना, उसमें निकाह के बाद की जो मोहब्बत असल वो है। किसी ने कहा कि जी किसी लड़की से मोहब्बत हो जाए तो क्या किया जाए, क्या उसको घर से भगा के उससे शादी कर ले। उसने कहा कि एक साल बाद ये मोहब्बत खत्म हो जानी है, ये दूर के ढोल सुहाने होते हैं, अगर आज तू उसको अपने बाप से मुतनफर करके भगा भी गया ना, इसी लड़की को जब ये तेरी बीवी बन जाएगी ना, तो कुछ दिन के बाद तुझे आम औरत लगनी है। ये सब मोहब्बत के भूत छूत उतर जाते हैं, ये लस्ट होती है। ये शोकेस में दूर रखा हुआ जोड़ा बड़ा प्यारा लगता है, बंदा तसव्वुर से झूम जाता है कि मैं पहन के लगूंगी क्या, और जिस दिन पहन लिया एक तो पता चला कि ये कोई इतना अच्छा तो नहीं लग रहा मुझे जैसा मॉडल को लग रहा था, और दूसरी बात है कि पहन लिया तो बराबर, फिर नए जोड़े की तवज्जो होगी। सूरत रूम के आयत 21 में अल्लाह शोहर बीवी के ताल्लुक को कितने प्यार से कहते हैं, वमिन आयातिही अन खलकलकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा वजअला बैनकुम मवद्दतन व रहमा इन्न फी ज़ालिका लआयातिल लिक़ौमिन यतफक्करून। और इसी की निशानियों में से है, यानी अल्लाह ने इसको एक निशानी बोला, इसी के निशानियां यानी इसी की निशानियों में, इसी के तसरुफात में से है, किसने तुम्हारी ही हम जिन्स औरतें पैदा की, यानी औरत के मुकाबले में मर्द, यानी कि औरत के मुकाबले में शेर और मर्द के मुकाबले में लूमड़ी, इसमें सेम स्पीशी है। क्यों? ताकि इनकी तरफ मायल होकर आराम हासिल करो और तुम में मोहब्बत और मेहरबानी पैदा कर दी। जो लोग गौर करते हैं उनके लिए इन बातों में बहुत सी निशानियां हैं।
तो जो निकाह के बाद मोहब्बत होती है वो बहुत प्यारी होती है। इस्लाम में निकाह की बड़ी अहमियत है। जिस तरह ये इंसान की फितरी जरूरत है, इसी तरह नस्ल इंसानी की बकार तहफ्फुज के लिए जरूरी है। अल्लाह के नबी ने निकाह को आधा ईमान करार दिया। फरमाया जो शादी कर ले उसका आधा ईमान सिमट गया, अब बाकी आधे के लिए फिक्र कर ले। शादी ना करने को जिंदगी से फरार इख्तियार करना करार दिया। और अंबिया किराम की सुन्नत भी है, इसकी दलील ले लीजिए सूरत रात 38। वलकद अरसलना रुसुला मिन कबलिक वजअलना लहुम अज़वाजन वज़ुर्रिय्या। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले यकीनन रसूल भेजे और इन्हें बीवी और औलाद से भी नवाजा। और एक ये जो हमारे इर्द गिर्द बात फैली ना कि औरत पांव की जूती और औरत वो मैन यानी मर्द को तबाह करने वाली, ये सब अन इस्लामिक बातें हैं। अल्लाह के नबी ने औरत की शान में बहुत कुछ कहा। औरत मर्द के हक में एक अनमोल तोहफा है। औरत मर्द के लिए बायस सुकून और इत्मीनान है। जो मर्द औरत की कदर करता है वो कामयाब और पुरसकून जिंदगी गुजारता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया खुब भी बाई लिया, मेरे दिल में मोहब्बत डाल दी गई खुशबू और औरत की बीवी की मोहब्बत। बीवी से मोहब्बत करना कमजोरी नहीं है, ताकत है। वो मर्द जो बाहर से अपनी नजरें बचा के रखते हैं उनको अपनी बीवी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मगरिब में निकाह का तसव्वुर खत्म किया जा रहा है और हम अपने मुल्कों में बैठे उन्हीं सारे नजरियात का शिकार होकर इसी किस्म की बातें करते कराते जाते हैं। क्यों? अब है असल वो चीज जिस पे मैं आपको भी बाद में मौका थोड़ी देर बाद देती हूँ। आप लोग यूट्यूब पे भी और फेसबुक यानी नूरुल कुरान टीवी NURULQURANTV इससे लॉग इन करके उसके चैट बॉक्स में सवाल छोड़ सकते हैं। इसी तरह फेसबुक अगर आप यूज करते हैं तो माई नूरुल कुरान MYNURULQURAN माई नूरुल कुरान। इसी तरह आज हमारे साथ एक ग्रुप, मैं सही शायद नाम न ले सकूं, लेकिन उन्होंने भी खास तौर पे हमसे इस चीज का किया, बल्कि आज का टॉपिक और ये लेक्चर उन्हीं की फरमाइश पे था, जिसको इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम सब के लिए सदका जारिया बनाए। तो अगर आप में से कोई लोग उधर से कर रहे हैं, मैं गलत नाम ना ले दूं इसलिए मैं बोल नहीं पा रही, लेकिन बहरहाल जहां से भी आप सुने, तो आप अगर उधर भी कोई सवाल लिखता है तो आप लोग काइंडली एडमिन के थ्रू भेजिए। हम थोड़ी देर बाद यानी अभी से तकरीबन 10 मिनट की बात के बाद फिर आप आखिरी 15 मिनट जो होंगे उसमें क्वेश्चन आंसर्स को लेते हैं। लेकिन अभी हो क्या रहे, अहले मगरिब में शादी का तसव्वुर अहम को गैर अहम बनाया जा रहा है और इसको इस तरीके से प्रिटेंड किया जा रहा है कि शादीशुदा जिंदगी कैद की जिंदगी होती है। अब हमारे पास बहुत अच्छे अच्छे लोग आते रहते हैं माशाल्लाह। तो एक फैमिली ने कहा कि बच्ची शादी जब 18 साल की हो जाएगी तो बाप ने कहा कि मैं उनकी शादी कर दूंगा। खैर वो बच्ची हिजाब पहनती थी और 18 की तो नहीं, शायद 20 के करीब हुई ना, तो उन्होंने उसकी शादी कर दी। अब वो पढ़ती भी थी और स्कूल भी जाती थी, तो उसको स्कूल वालों ने बता दिया, बुला लिया, जैसे कि आप कह लीजिए कि खबर हो जाती है ना स्कूल में, तो उन्होंने उसको बुलाकर पूछा कि तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम पे जबरदस्ती की है, अपने पेरेंट्स को लेकर आओ, बुला के लाओ। और ये और वो, यानी उनके ख्याल में 18 साल के करीब की एज में, क्योंकि अब यहां पे इन्होंने 24 इयर्स की शादी कर दी है, पहले तो 18 था, अब तो उससे भी। देखिए जिस मुल्क जिस माशरों में जिना के लिए कोई उम्र नहीं, हाई स्कूलों में ये अब डिमांड्स हो गई कि वहां भी ये काम करने की पूरी सहूलतें दी जाए, माहौल सारा दिलों को हाथ में लेके फिरने वाला, सोशल मीडिया पे ये और हर चिट चैट पे ये, जिना की कोई उम्र नहीं, हाँ निकाह की उम्र है। बल्कि स्कूल्स के बच्चों के पेरेंट्स को फोर्स किया जाता है कि ये आपके बच्चे का हक है कि वो अपना कोई पार्टनर चूज करे, और फिर उसमें साइंस की बातें और तिब्बी बातें और इनके दिमागों में खुमास आ जाएगा और इनको रिलैक्स करने दीजिए, ये करने दीजिए। इनके बेहुदा नजरियात के मुताबिक इंसान हर तरह की आजादी का हक रखता है, जिसको फ्रीडम ऑफ चॉइस के नाम पर आप अखलाकी जनाजा निकाल लीजिए और इसको आप ओपन सेक्स और बिल्कुल ओरली जैसे जानवर है। आप देखिए डार्विनिज्म के असरात है, ये उसके असरात आज तक दिख रहे हैं कि जानवर शादी नहीं करते तो हमें भी नहीं करनी।
वो ओपन सेक्स, जिससे जिधर जिसकी ख्वाहिश पूरी हुई, जब जहां जैसे पार्टनर बदलो, ये भी 20 साल की बच्ची दो तीन पार्टनर बदल चुकी, ये क्या मुआशरा? इनके यहां शादी का तसव्वुर है भी तो इसका मकसद सिर्फ जिनसी ख्वाहिशात का पूरा करना, रंगरलियां मनाना, मौज मस्ती, और एक मुकर्रर मुद्दत के बाद एक दूसरे से जुदा हो जाना। कई दफा ऐसा हुआ कि कई काउंटर्स पे जब बात थोड़ी सी बेतकल्फी की हुई तो कहते हैं कि आप लोग इतने अरसे से एक साथ हैं। यानी उन माशरों में, अब जो खास तौर पे नया दौर है, पीछे वहां भी खानदानी लोग मौजूद थे। यानी इस वक्त जो ओल्ड लोगों की नस्ल है वो तो फिर भी किसी बात को समझे, जो बिल्कुल इस वक्त की नई नई पौध है ना पनीरी, वो कहते हैं 2 साल 3 साल 4 साल से ज्यादा एक ही मर्द के साथ कैसे गुजार सकते हैं, और फिर दिल नहीं भरता, फिर बोर नहीं हुए। अब बताइए कि ये कोई कपड़े है जो आप बदल लेंगे, ये कोई खाना है जिसको खा खा के आप बोर हो गए। तो ये चीजें कर करा के सोशल मीडिया के थ्रू हमें ऐसे फील करा दिया कि मुसलमान अरे छोड़े। और मैं अक्सर लोगों को कहती हूं कि वो वक्त दूर नहीं है, जिन लोगों ने आपको एक्सट्रीमिस्ट कहा, जिन्होंने आपको फंडोस कहा, जिन्होंने आपको बहुत ही बैकवर्ड कह दिया कुछ नामों से, कुछ हाल हुलियों से, कुछ इबादत से, अब अगले दौर में वो इस पे भी मुसलमानों पे बात करेंगे कि मुसलमान बड़े एक्सट्रीमिस्ट हैं। पहली बात, अपने बच्चों की शादी करते हैं, दूसरी बात है कि अपने बेटे की शादी लड़की से ही करते हैं और मजबूर करते हैं कि नहीं तुम अपने सेम जेंडर में शादी नहीं कर सकते। आप देखिए कि इस्लाम में लड़की का लड़की से और लड़के का लड़के से निकाह हराम है, वो निकाह ही नहीं है। बगैर निकाह के ताल्लुक में तो लेस्बियनिज्म और होमोज है। आज पूरी दुनिया जिस प्लेग का शिकार है आप देख लीजिए। आज वेस्टर्नाइज कल्चर में लोगों के लिए शादी है खेल तमाशा, घर गृहस्थी का तसव्वुर खत्म हो चुका है। खानदान और करीबी रिश्तेदार, और वो जो एक रिवायती खानदान था ना हमारे, के एक बहू है वो ससुराल को भी देख रही है और घर के छोटे छोटे बच्चों तक का भी ख्याल कर रही है, सब खत्म। माँ बाप और बच्चों के दरमियान ताल्लुक कायम नहीं। खुद आज वेस्ट परेशान है, गौर फिक्र कर रहे हैं कि हमारी गलती क्या है। और इस्लामी तरीका निकाह का इसमें तमाम मसाइल का इलाज भी है। इंसान दीने फितरत है और इंसान दीने इतेदाल है, इसलिए आप कह सकते हैं कि फायदों और खूबियों का दूसरा नाम निकाह है। जिंदगी में जब तक आप ये चीज अपने दिल दिमाग में नहीं रखेंगे आपको समझ नहीं आएगी, क्योंकि हम बाज़ दफा दूसरों की तरफ से जो बातें फीड इन होती हैं हम वही बोलते बोलते अपने दीन को बुरा कहने लग जाते हैं और उसके साथ हमारा मामला वही होता है। आज जिस दुनिया से आप और मैं गुजर रहे हैं आप देखिए कि यहां, और जिस तेजी से बगैर शादी के ताल्लुक को हमने बिगड़ते हुए देखा है, इसके बारे में तो कोई भी इनकार नहीं कर सकता। अगर हम थोड़ा सा अपने ताल्लुकात को पीछे लेकर चले ना, तो बहुत बुरा लफ्ज बोलते थे लड़की लड़के की शादी के लिए, यारी दोस्ती भी कहा जाता था, फिल्मों के थीम में भी ये बात होती थी लेकिन पसंदीदा नहीं होती थी किसी के लिए, हाँ। और फिर उसके बाद आप देखेंगे कि किस तरीके से ये सारी चीजों को करते कराते उन्होंने हमें किन चीजों में रखा कि हम सोच भी नहीं सकते। फिर इसी तरह से आप देखिए कि आज, यानी इवन मुझे किसी ने आज सुबह एक नई बीमारी जो इस वक्त आई है उसके बारे में बताया कि वो बिल्कुल नॉर्वे के पास खड़ी है बीमारी, और वो किधर से आई, कहाँ से आई, वो तो खैर आपको उससे कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन जो तकलीफ की बात थी वो क्या थी कि ये बीमारी दो मर्दों के आपस के ताल्लुक के नतीजे से फैल रही है, और उसका नाम और उसके लिंक से आप जाकर देख ले। दुनिया की बीमारियां चिपकती हैं, पहले एड्स चिपका, अब अगर कोई और चिपक गया तो उसको रोकने के लिए हो सकता है लोग करें, और लिख लीजिए कि अल्लाह को अपने कानून मनाने आते हैं। ये तो उनकी बातें मैं कर रही हूं ना, लेकिन हमारे अपने मुसलमान मुल्कों में क्या हो रहा है? माँ बाप शादी नहीं करते बच्चों की, और बच्चे कभी माँ बाप आपकी बात नहीं मानते। ये बीमारी का नाम लिखना चाहे तो लिख लें, अल्लाह ताला सबको बचा के रखे। मंकी पॉक्स कहते हैं, पूरे जिस्म के ऊपर दाने बनते हैं, पस वाले और पीप वाले, और इतनी अजीब सी कैफियत है कि देख के दिल को कुछ होता है। और
कहते हैं कि ये एक से फैलता, और अल्लाह ना करे कि किसी जगह ये कोरोना की तरह वर्ल्ड वाइड बीमारी बन जाए। आप याद रखिये तैयबात लित्तैयबीन, पाकीज़ा चीजों के साथ पाकीज़गी और नापाक के साथ नापाक की है। अब ये इन सब को छोड़ दीजिए इस वक्त। अब मैं आपको लेके चलती हूँ उस चीज पे जो मैं आपसे सुनना चाहती हूँ, और वो क्या है कि हम मुस्लिम फैमिलीज ने आज शादी को क्या खेल बना दिया। ये क्वेश्चन है मेरा आपसे और आपका मुझसे होना चाहिए। आज हम मुसलमानों ने शादी को पिक्चराइज करना शुरू कर दिया। कितने प्रॉब्लम है शादी के इंस्टीट्यूट के साथ, कहीं माँ बाप नहीं मानते। अभी छोटा है, अभी पढ़ रहा है, अभी कमाल है, अभी इसकी शादी नहीं करनी, अभी ये है, अभी घर में बहने रखी हैं। अल्लाह के बंदो, भूख लगी हुई है, खाना पकाओ और खिला दो तो काम करेंगे ना लोग। देखिए हमारी हिस्ट्री बताती है कि छोटी उम्र की शादियां जब थी, आपकी चले आपके अम्मी अब्बू को ले ले या उससे ऊपर भी चले जाए तो नानी नाना दादी दादा, अभी अकल भी नहीं थी आती, शादी हो जाती थी, ये समझ ही नहीं थी कि किसी को पसंद करना है नहीं करना। जब बनती नहीं थी कोई चीज ऐसी जहनों में, क्वेश्चन ऐसा आता ही नहीं था, तो जहां होगी ठीक। अब वो लड़का छोटी उम्र में होता था तो वो घर बाप से भी दबता था, क्योंकि अभी अब्बा ही उनको जेब खर्च दे रहे, तो लड़की खुद बहुत सुसर से भी दब गई, क्योंकि आपको पॉकेट मनी मियां से नहीं सुसर से मिलता था। हम उन सारी बातों को पीछे कर दे, इस वक्त हमें इस चीज को देखना है कि हमारे माशरे में मसाइल क्या हैं। माँ बाप क्यों नहीं शादी करना चाहते, और अगर बच्चा बच्ची कह देना कि यहां कर दो तो फिर तो और ही खतरा शुरू हो गया। हालांकि आप देखिए कि वी शुड बी रियलिस्टिक। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अपनी मंडे से थर्सडे क्लास में सुरन फाल कर रहे हैं, जिसमें मनी मैटर्स और इस तरह की चीजों का तस्करा, और फ्राइडेज की क्लास जो हुज्जतुल्लाह अल-बालिगा रिसेंट कोर्स है हमारा, उसमें सूरत हशर में यही टॉपिक चल रहा है, पूरा इकोनॉमिकल सेटअप पड़ा। मैं हैरान होती हूँ कि इस्लाम ने आपको हर तरह से फैसिलिटेट किया, इस्लाम ने आपको हर वो चीज सिखा दी जो चीज आपको कल फायदा दे सकती है, लेकिन इसके बावजूद हमने इस्लाम की कदर नहीं की। तो लिहाजा आज शादी के प्रोपेगेशन में, शादी के होने ना होने में जो मसाइल हैं, उनको जरा सा खोलकर आंखें देखिए हम कहाँ खड़े हैं उसमें। बच्चों को एक पैगाम दूंगी कि अगर आपके माँ बाप आपको शादी की दावत देते हैं तो गनीमत जानी है, ये कोई आप बस अगली एक आधी जनरेशन रह गई है, लिख के रखिए। क्यामत के करीब की जो कैफियत हमें अहदीस से भी मिलती है और जो दुनिया के हालात दिखा रहे हैं, एक वक्त आना ये शादियां भी खत्म हो जाएंगी। पूरी दुनिया में जानवरों वाली जिंदगी होगी ना, और माँ बाप को भी ये कहूंगी कि अपने बच्चों की शादी को आसान कीजिए। शादी के नाम पे रस्म और रिवाज के पलंदे जो डालते हैं, और एक लड़का बेचारा जो शरीफ लड़का है वो कहता है कि मेरी शादी कर दें, उसको तो शादी की जरूरत है, उसको कंपेनियनशिप चाहिए, वो थक गया, बाहर सोशल मीडिया है, चारों तरफ दिल फेंक औरतें हैं, वो चाहता है कि मैं इज्जत के साथ एक अपनी बीवी के साथ अपने दुख सुख गुजारूं दिन कर। और याद रखिये कि ये सिर्फ जिस्मानी जरूरत नहीं है, ये रूहानी कल्बी और हर तरह की जरूरतें हैं। तो जरूरत होती है तो का पूरी कर दीजिए। रह गई बात शादी की रस्में, शादी के तरीके, अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। बहुत बड़ी रुकावट है आज हमारे कल्चर में कि शादियां महंगी हो गई, शादियां मुश्किल हो गई। क्यों मुश्किल हो गई? इसलिए कि अफोर्ड नहीं कर सकते। शादी तो बच्चे की बाप ही करता है, और अब्बा जी बेचारों की तो कमर दोरी हो गई, अभी तो सबके स्टडी लोन ना पूरे उतार सके तो बाकी चीजें कहाँ लेकर आएंगे। तो जरूरत इस बात की कि हम इन सारी चीजों को देखें। अब मैं चाहूंगी कि थोड़ा सा हम आपके सवालात को लें। आप दिल खोलकर दोनों चैनल्स पे अपने सवाल लिखिए, और इंशाल्लाह एडमिन्स के थ्रू मेरे तक पहुंच जाएंगे और फिर आप लोगों को जवाब मिलेगा। और बिलफर्ज अगर आप में से किसी का जवाब अभी ना भी आपको मिला, पूरी फ्रीली आप लोग अपने सवालात भेज सकते हैं, इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप पे भी जवाब दिया जाता है, और दुख सुख का प्रोजेक्ट भी है, और जिस कहीं भी ग्रुप में, और इवन अगर आप लोग एवरलास्टिंग ग्रुप वाले भी चाहते हैं कि कुछ लोग अपना पर्सनल सवाल खुद बताएं, तो आप उनको ईमेल या व्हाट्सएप नंबर जो भी है वो दे सकते हैं, ताकि अपनी यूथ की मदद की जाए। मेरी बहुत सारी हमदर्दियां इस मामले में यंगस्टर्स के साथ हैं। आज हमारी यूथ के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह रियलिटी है, लेकिन हमारे बड़ों ने इस चीज को बहुत ही मुश्किल कर दिया है। अब इनका सवाल यह है कि अगर कोई निकाह ना करना चाहे तो क्या किया जाए। देखिए ये गैर फितरी बात है,
अगर किसी माँ का बेटा कहता है कि मुझे शादी नहीं करनी, तो दो में से एक बात जरूर होगी, या फिजिकल प्रॉब्लम है, हो सकता है उसमें ये डिजायर ही नहीं है, ये ख्वाहिश नहीं है, या फिर कोई दूसरा मामला है कि उसको कोई और लड़की पसंद है या उसकी सोहबत अच्छी नहीं। ये भी डर किया जा सकता है दिल में पैदा कि कहीं वो होमोस तो नहीं हो चुका, क्योंकि जब हलाल छुटता है तो हराम पे आता है, और हराम की एक हू है, और वो क्या है कि उसके बाद हलाल में कशिश नहीं रहती। वो लोग जिनको गलत ताल्लुकात की आदत होती है, वो अपनी जायज बीवियों को छोड़ देते हैं घरों में और अपने मामलात को दूसरी तरफ ले जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपका बेटा है, बेटी है, नहीं करना चाह रहे, तो काउंसलिंग कीजिए। एकदम हा हू की जरूरत नहीं होती। आप उनके साथ बैठकर पहले जरा सा टाइम लेकर अच्छे तरीके से करिए कि बेटा आप मुझे टाइम दीजिए, मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद अगर कोई मसला है तो हल कीजिए। कई दफा साइकोलॉजिकल इश्यूज होते हैं, अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं लड़के, कई दफा उनको कोई शक डाल देता है कि तुम शादी के काबिल नहीं हो। और अगर लड़की शादी नहीं करना चाहती तो नोट करिए क्यों, शायद पेरेंट्स के अंदर खराबी थी, शायद खाला और खालू के ताल्लुकात में कोई गड़बड़ है और लड़की उनकी दोस्त थी और उसने ज्यादा बातें सुन ली। लेकिन बहरहाल इट्स एबनॉर्मल, इससे हमेशा बचिए। और मैंने आपको भी बताया कितनी मजे की इबादत है शादी के बाद, वाकई जिंदगी खूबसूरत होती है। और मैं यहां कहूंगी कि जो शादीशुदा लोग हैं और जो बड़ी अच्छी जिंदगियां गुजार रहे हैं ना, उनको चाहिए कि लोगों को बताएं। जैसे हमारी फिल्मों के थीम में ये थीम डाली है, मैं नहीं कहती फिल्में देखें दिखाएं, लेकिन अगर देखनी है ना तो उसमें हमारे जहनों को सही कीजिए, ना कि उसमें बिगाड़ हो। फिर ये सवाल करती हैं कि रिश्ते के लिए आए लोग जब इसरार करें कि मेल फैमिली मेंबर देखना चाहते हैं तो क्या, नहीं ऐसा नहीं किया जा सकता। देखिए एक होती है आइडियल सूरत, आइडियली तो एक लड़की जब बालिग होती है तो वो सबसे छुपी हुई है, निकाह के लिए लड़का देख सकता है, उससे बातचीत कर सकता है, उनका एक दूसरे के साथ रिलेशन देखा जा सकता है कि कैसे वो एक दूसरे को मतलब साथ रखेंगे, उनकी तबीयत मिलती है नहीं। लेकिन एक लिमिट होती है इसमें, ये नहीं हो सकता कि आप शादी के नाम पर एक दूसरे को पहले पूरी तरह से साथ रहने, लिविंग टुगेदर पे ले आए। ये भी खराबियों का जरिया है, क्योंकि जब आप एक लड़के और लड़की को एक साथ रखते हैं निकाह से पहले, तो फिर आप देखिए कि शादी के बाद तो वो मियां बीवी होंगे, शादी से पहले वो बॉयफ्रेंडशिप गर्लफ्रेंडशिप थी, तो क्या वो सब एक ही होंगे? खब सब आपको पता है कि उसका नुकसान क्या होता है। तो लिहाजा ऐसे सारे मामलात जो हैं, इनके बारे में हमेशा अफरात और तफरीत से बचिए। कुछ लोग हैं वो कहते हैं जी जो होगा देखी जाएगी, ये है वो है, तो लड़का ही देखेगा, लड़के के अब्बा भी नहीं देखेंगे। आइडियली तो यही है, और क्यों देखें दूसरे, शक्ल से किसको मतलब है, जिस्म के हदो हाल से किसको है। देखिए यहां से आपको समझ आएगा कि इस्लाम दीन फितरत है और कितने खूबसूरत तरीके से जिस जगह जिस चीज की जरूरत है उसको मेंशन करता है। तो बहरहाल कोई देवर या दोस्त कोई भी नहीं देख सकते। अगर वली जबरदस्ती करे तो क्या, इस्लाम ने इसके बड़े प्यारे रास्ते के। देखिए जिस तरह एक लड़की घर से खुद जाकर बाहर शादी नहीं कर सकती, कोर्ट मैरिज जिसको आप उर्फन कहते हैं, वो निकाह वैलिड ही नहीं होगा। फर्क इतना है कि अगर बाप जबरदस्ती निकाह कर दे हो जाएगा निकाह, लेकिन लड़की के पास 100% चॉइस है कि अदालत में जाकर उसको फसख करवा दे या बाकी रख ले। अल्लाह के नबी के दौर में ऐसा वाकया आया पेश, और लोगों ने फिर देखा कि अल्लाह के नबी ने जब उस लड़की की बात पे उसको ये बात कह दी कि तुम चाहो तो आजाद हो जाओ, चाहो तो नहीं, तो उसने कहा नहीं मैं ठीक हूं, सिर्फ मैं ये दिखाना चाहती थी कि मेरे बाप ने ये ज्यादती की है, ठीक है। तो वली जबरदस्ती अगर करता है तो उसके पीछे क्या रीजन है? देखिए ऐसी चीजों में एक बात याद रखिये, हर चीज फतवों से नहीं होगी। दुनियावी मामलात में तकवा की बहुत जरूरत होती है, कम्युनिकेशन कीजिए वली क्या सोच रहे हो। और एक आम सी बात है कि हो सकता है बाप कह रहे मेरे भाई के बेटे से कर लो, वो हो सकता है किसी नॉन रिलीजियस बंदे से करना चाहता है, बेटी पढ़ चुकी है, दीन सीख चुकी है। हर मैटर को वन ऑन वन बेस पे देखा जाएगा। तो ऐसी बच्चियां अगर उनको वाकई लगता है कि मेरे बाप हमारी शादी कहीं गैर दीनी घरों में करेंगे, तो उनको इसके लिए और किसी दूसरे को बीच में डालकर बाप से बात करने की जरूरत है। और ऐसे इश्यूज को वन ऑन वन बेस पे भी डील किया जाता है।
फिर एक और सवाल है कि अक्सर लोग आजकल रिश्ता करते हुए कुछ बोलते हैं और बाद में कुछ निकलता है, ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए? जी, आप देखिए कि ये झूठ है, बदतरीन झूठ है कि आप किसी की जिंदगी बर्बाद करने के लिए झूठ बोलते हैं। जो चीज कल खुल जानी है उसको आज खोल दीजिए, तो बिल्कुल इसकी इजाजत नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको रोका। और आप देखिए कि जहां आर्टिफिशियल मियार होंगे ना जीने के, वहां ऐसा होगा। कितनी ना समझी की बात है कि आप शादी के दिन तक चुबा लेंगे, अगले दिन कुछ और होगा तो क्या वो रख लेंगे? तो ऐसी शादियां निपती नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर कोई करे कल आपके, मिसाल है किसी की बेटी के साथ हो गया, अब क्या करे, प्रैक्टिकली सोच ले, तो फिर उस सूरत में आप ये जहन में रखिए कि हालात देखिए, चले जो कहा था वो नहीं हुआ, अब जो है वो ठीक है कि नहीं। अगर कहीं दीन में और कोई ऐसे अकायद का नक्स नहीं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं, तो गुजारा कर लीजिए। लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए कि कोई किसी के साथ झूठ बोले और कुछ और करे। फिर अगला सवाल है कि हक महर कब देना चाहिए? हज हक महर का तस्करा निकाह के वक्त पे लाजमी है, हाँ वो मुअज्जल हो या गैर मुअज्जल, यानी फौरन अदा कर दिया जाए या बाद में अदा किया जाए, दोनों की रुख्सत मौजूद है। लेकिन निकाह के वक्त में उसका तस्करा और बांध लेना कि हम इतना देंगे, ये लाजमी है। और इसके बाद सवाल है कि पेरेंट्स कास्ट की वजह से शादी नहीं करते तो क्या करें? माँ बाप को पढ़ने को और उनको दीन को सीखने की तरफ माइल कीजिए। ये वो बुत है जो अभी तक नहीं टूटा। अल्लाह के नबी ने कहा था कि मेरी उम्मत में भी जाहिलियत की ये बातें रह जाएंगी, तो लिहाजा ऐसे लोगों बच्चों को फिर वही बात है कि खुद लाड से बात करनी चाहिए, माँ बाप के साथ थ्रेट का अंदाज और जबरदस्ती का अंदाज नहीं रखना चाहिए, और अच्छे तरीके से उनको कायल कीजिए। फिर भी अगर कोई बाप सख्ती करता है तो फिर बेटी देखे कि लड़का कैसा है, यानी देखिए कास्ट है कि नहीं, इसको छोड़ दे। आप बिल्कुल छोटी सी बुनियादी इकाई यानी ईंट को देख लेंगे ना तो दीवार खुद ही सीधी होगी। तो ऐसी बातों में ये भी नहीं करना चाहिए कि बच्चे बदतमीजी पे आ जाएं, और पेरेंट्स को भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि वो करे बच्चों के सर से सख्ती करें। और ये भी नहीं है कि बच्चे के चूंकि अब अब्बा ने कह दिया तो मैंने नहीं करना, चूंकि इन्होंने अपने खानदान में किया तो नहीं, यानी लुक एट द क्लोज अप, जिस पर्सनैलिटी के साथ आपको बांधा जा रहा है अगर वो अच्छा है और अपने भी कौम का और अपनी बिरादरी और अपने खानदान और अपनी जात का, तो बहुत अच्छी बात है, अबू भी खुश आप भी खुश। तो इन बातों पे बहुत थ्रेट नहीं रखना चाहिए। दूसरी शादी के बारे में भी बताएं, हमारे दीनदार फैमिलीज भी दूसरी शादी के मामले में बहुत दूर हैं। देखिए कल्चर है ना हमारा, असल मसला तो ये है। अब दूसरी शादी है क्यों है? पहली बात है कि इसको डिस्कस ना करें। दूसरी शादी हवा नहीं है। वो मर्द जो किसी औरत से अकेले में बातें करे, उससे चिटचैट करे, उससे ताल्लुक कायम करना चाहे, मुझे बताइए उसको वो लड़की ज्यादा अच्छी लगेगी या वही लड़की शादी का होकर उसकी बीवी बन जाए? एक बीवी जो पहले से एक मर्द के साथ रह रही है, अगर उसका मर्द किसी दूसरी औरत में इंटरेस्टेड है, शादी करने दीजिए, आपकी भी कदर आ जाएगी। और बिलफर्ज अगर वो अच्छी औरत है, अच्छी लड़की है, और अगर वो दूसरी जो है वो कोई जरूरी तो नहीं कि अनमेरिड हो, वो कोई बेवा हो सकती है, कोई मुतलका हो सकती है, तो उस वक्त इसार कीजिए कि अल्लाह ने एक औरत को शौहर दे दिया। यानी ऐसे में ये हमारे कल्चर का एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि हम दूसरी शादी के लफ्ज पे ऐसे बोलते हैं, अरे अब तो उसने शादी कर ली, अब मैं नहीं उसके साथ रह सकती, दो साल से ताल्लुकात तो वैसे उसके अपनी सेक्रेटरी से चल रहे थे। यानी आप जिना बर्दाश्त कर लेंगे, सेक्रेटरी के साथ मियाँ की बेतकल्फियां बर्दाश्त कर लेंगे, दूसरी शादी की नहीं करेंगे। ठीक है, तो अब मैं ये भी नहीं कहती कि आप इस मौजू करके, मैं तो कहूंगी कि फिलहाल हमारे कल्चर के नाते से दूसरी शादी के टॉपिक को ना लतीफों में लाइए, ना मर्द हर बात पे के दूसरी ले आऊंगा, ना बीवी तड़ियां दे के दूसरी ले आऊंगा। और अगर कोई करता है, कोई सर्कमस्टांसिस ऐसे होते हैं, तो कोई बुरी बात नहीं। आप देखिए एक भाई की डेथ हो जाती है, अब उसकी बीवी और उसके बच्चे, अगर वो मर्द जो पहले से घर में है यानी देवर या जेठ, अगर उसी के साथ उसी लड़की या औरत का निकाह कर दिया जाए तो क्या कबाहत है? भाई के बच्चे भी संभल जाएंगे और एक घर की इज्जत घर में रहेगी। तो लिहाजा इस बारे में, और सच्ची बताऊं मुझे नहीं पता ये सवाल करने वालों ने कुरान भी पढ़ा कि नहीं, वो नमाजें भी पढ़ते हैं कि नहीं, उनका अकीदा भी ठीक है कि नहीं। हम बस अब इन चीजों को में लोगों को दीन दिखा रहे होते हैं और हम नमाज भी नहीं पढ़ रहे होते। तो पहले अपनी पर्सनल ग्रूमिंग कीजिए,
इल्म लीजिए, जो पूरा कुरान पढ़ जाता है उसके लिए ये हकीकत है कि उसको दीन की मिजाज समझ आता है। ये लिखते हैं कि मर्द हमेशा दूसरी शादी के लिए भी कुंवारी लड़की चाहता है। जी देखिए, ये किसी हद तक बात होगी भी, लेकिन जहां अल्लाह की को बात आ जाए ना, वहां ना बोलिए। खाम खा गुनागारी होने का खतरा भी होता है, और ना ये फर्ज है, ये ना सुन्नत है, नफिल है, ये एक जरूरत है। अगर जरूरतन दूसरी का तीसरी या चौथी भी शादी होनी पड़े तो की जा सकती है, लेकिन मेरा मशवरा यह है कि आप लोग इस बात को जहन में न रखें। और कोई औरत ये ना सोचे कि मेरा मर्द दूसरी शादी करेगा ना तो मुझसे दूर हो जाएगा। मैंने कई मर्द, बीवी और मर्द देखे हैं, साथ रहते हुए भी अजनबी, दूसरी हो ना हो, और कईयों को देखा है कि दूसरी होने के बाद पहली की कदर ज्यादा आ जाती है। फिर ये सवाल लिखती हैं कि हमारा क्या वेस्ट में रहने वाले अपने बच्चों की शादी मुस्लिम लेकिन किसी और नेशन के साथ शादी जायज? क्यों नहीं जायज? देखिए, डाइवर्सिटी है, इसी से तो उम्मत बनेगी, बहुत जायज है। लेकिन इसमें फिर वही बात आती है कि बाद दफा बच्चे बच्चियां इस चीज का इस्तेमाल करते हैं, साथ रहते हुए, काम करते हुए, पढ़ते हुए, उनको मिसाल है कि अरब सिस्टर पसंद आ गई, या किसी लड़की को कोई अफ्रीकी लड़का पसंद आ गया। तो याद रखिए कि माँ बाप का जो बच्चियों के और बच्चों के मामले में फैसला होता है ना, वो बहुत अहम होता है। हो सकता है कल वही ना उनके साथ रह सके, उनके कस्टम फर्क है, उनके खाने फर्क है, उनकी शादियां फर्क है, उनके रस्म रिवाज फर्क है। तो मुझे लगता है कि एक नॉन इश्यू है, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन अगर कहीं कोई अच्छा दीनदार मिल जाता है, दीन ही अच्छा है, तो फिर आप बहरहाल दीन को प्रायोरिटी दी जाएगी। क्या सास ससुर की जिम्मेदारी बहू पर है? क्या जिम्मेदारी, ये मेरा क्वेश्चन है आपसे। यहाँ एक सवाल करती हूँ आपसे कि वो हमारा दीन क्या सिखाता है? बड़ों की इज्जत करना, खिदमत करना, उनकी दुआएं लेना। तो सास ससुर की खिदमत करके, इज्जत करके अगर एक औरत दुआएं ले लेती है तो ये कोई फोर्स सुन्नत नफिल में तो नहीं आएगा? ठीक है, मर्द फोर्स नहीं कर सकता, लेकिन एक औरत अगर अपने घर के बड़ों की इज्जत और खिदमत करती है तो इंशाल्लाह इसका बदला उसको आगे जाकर जरूर मिलेगा। पेरेंट्स कहते हैं कि पहले बेटा पढ़े, पैरों पर खड़ा हो जाए, तो वो तो खड़ा हो गया था 1.5-2 साल की उम्र में ही, आपको नहीं लगा? एंगेजमेंट के बाद लड़का लड़की बात कर सकते हैं? क्या बात कर सकते हैं? देखिए, बात तो किसी मौजू पे जो हलाल तरीके हैं वो तो कोई एक मर्द औरत, कई तरह से इश्यूज होते हैं ना, काम करने में जायज मुतलकन बात करने में बुरी बात नहीं है। लेकिन वो प्यार मोहब्बत की बातें, वो शादी के बाद की बातें और बेतकल्फी और चिट चैट, इससे बचना चाहिए। देखिए, ला तकरबुज जिना, आम मर्द औरत कोई बात करेगा तो एहतियात बरतेगा, और जहां ये हो क्या इधर हमारी शादी हो जानी है, क्या पता ना हुई, मंगनी टूट गई तो क्या होगा। तो हमेशा अपने दिल से पूछना चाहिए कि आपको क्या ठीक लगता है। बरात पे खाना देना जायज है? इस पे तो मैंने पहले ही बता दी ये बात आपको, लड़की वालों पर एक बेगार है। इस्लाम में बरात नाम का कोई लफ्ज भी नहीं है, और हम न जाने कहां से लेके आगे। किसको चूज करना चाहिए? वो इंसान जो मेहनती नहीं है, दीन पे भी नहीं है, और आप आपको वो लाइफस्टाइल दे सकता है जिसका आप जिसके आप आदी हो, या फिर वो जो मेहनती हो, दीन में भी हो, नेक भी हो, तो क्या फिर वो आपको वैसा लाइफस्टाइल ना दे सकता हो कि आपकी आदत पड़ चुकी है दीन और परहेजगारी को देखना जाए। देखिए, इतनी लंबी बात का एंड ये कर देती हूँ, अल्लाह के नबी ने दो मेयार दिए थे, सभी को आते होंगे, मुझे नहीं लगता कि मुझे पूरी हदीस कोट करनी चाहिए थी, कि एक औरत से शादी 4 वजूहात से होती है, दीन, हुसन, नसब और उसका माल। चारों मिल जाए सोने पे सुहागा, उनमें से एक एक दो मिल जाए इट्स ओके, लेकिन दीन को छोड़कर बाकी 3-4 चीजें नहीं लेनी। और मर्द के लिए दो चीजें, मन तर दौन दीनहु व खुलुकहु, उसका दीन और उसका अखलाक। तो मुझे उम्मीद है कि इस मामले में पर्सन टू पर्सन हम सब को एक चीज पे गौर करना है, जिस पे मैं अपनी आज की इस पूरी सिटिंग को पूरा करती हूँ। और साथ ही कहूंगी कि जिन साथियों के कोई सवालात नहीं हो सके वो आप व्हाट्सएप के थ्रू भेज दीजिए, इंशाल्लाह मैं उनका जवाब उसमें भेज दूंगी। लेकिन यहां एक बात कीजिए कि हमारे बहुत सारे मसाइल में एक बड़ा मसला ये कि हमें कुरान समझ नहीं आता।
हम कुरान पढ़ते भी हैं, नमाजों में भी पढ़ते और सुनते भी हैं, जुमे के खुतबों में, तरावियों में, लेकिन समझ नहीं आता। हम दर्स सुनते हैं, हम सेमिनार्स भी अटेंड कर लेते हैं, ये भी कर लेते, वो भी कर लेते, लेकिन कुरान को फातिहा से नास तक पढ़कर जो हिकमत आती है और जो मिजाज समझ आता है ना दीन का, उससे महरूम है। सारे जवान बच्चे और बच्चियां जिनके भी शादियां नहीं हुई या किसी वजह से नहीं हो रही, वो कुरान का कोई कोर्स ज्वाइन करें, नियत करें अल्लाह ताला से इरादे के साथ कि अल्लाह ताला हमने इस दीन को सीखना है, ताकि कल आने वाले दौर की हम जिम्मेदारियों को पूरी तरह करें। और पेरेंट्स को मैं एक छोटा सा मशवरा दूंगी कि शादियों को आसान कीजिए। आज एक और भी चीज होगी ना कि हम निकाह कर देते हैं ताकि लड़का लड़की बात कर ले, लेकिन आपको पता है कि निकाह और रुख्सती के बीच में भी गैप है और फिर इनकी हदूद है, शरायत है। निकाह के बाद एक लड़का एक लड़की के लिए और लड़की लड़के के लिए जायज है, लेकिन फिर आप छुपा नहीं सकते इस बात को। खुदा न खास्ता बाद में कोई एक चला जाए दुनिया से या डाइवोर्स हो जाए तो अहकामात फर्क है इद्दत के, तो लिहाजा जानते बूझते रोजे लंबे नहीं करने चाहिए। साथ देखिए जिंदगी का एक और दो बात, एक आधा मिनट सिर्फ आपका लूंगी कि हमने असल में आज जिंदगी का सबसे बड़ा मकसद बच्चों की शादियां करना बना दिया। बस मैं इनकी शादियां देख लूं, अच्छा मैं इनके बच्चे देख लूं, हालांकि ये तो जरूरियात है। जहां को बड़ा होता है फटाफट उसकी शादी कीजिए, आगे चलिए नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। हम इन चीजों को गुड्डी गुड्डे के खेल की तरह खेलते खेलते नमाजें भी कजा करते, दीन की जिम्मेदारियों से 80% लोगों के पीछे होने की वजह ये चौंचले है। तो अल्लाह ताला आपको अपने बच्चों की खुशियां दिखाए और जिन लड़कियों और लड़कों की शादियां नहीं हो रही वो अपने आप को किसी अच्छे काम में डालें, शैतान उनको करने ही नहीं देगा और जल्दी से उनकी शादी हो जाएगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। जी ये लिंक इन्होंने दिया है, नूरुल कुरान पे जाके कोर्सेज को फॉलो कीजिए। स्पीलुल जन्ना नया कोर्स शुरू होने वाला है बस फ्यू डेज के बाद। अगर अभी तक आप कुरान का तर्जुमा और तफसीर का कोर्स नहीं कर चुके तो इसको ज्वाइन कीजिए, ना अच्छा लगे तो छोड़ दीजिएगा डिक्लेरेशन फॉर्म देने के बाद, लेकिन एक दफा ट्राई तो कीजिए कि अल्लाह आपसे क्या चाहता है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप जा सकते हैं। एक सवाल पे मेरी नजर पड़ गई यूट्यूब पे तो मैं वो बोल देती हूँ। अगर बीवी जानती है कि हस्बैंड की किसी और लड़की से मोहब्बत करती है, यानी मोहब्बत हस्बैंड का किसी और लड़की से मोहब्बत है और शादी करती है, सॉरी मुझे ना समझ, इंग्लिश में उर्दू पढ़नी नहीं आती, बहुत मुश्किल लगता है मुझे, तो थोड़ा सा इसको मुझे कोई गड़बड़ी लग रही है सवाल में, इसलिए मैं टाइम देख रही हूँ इसको। यदि अगर किसी को लगे कि उसका शौहर किसी और लड़की से मामला रखता है, क्लैरिटी से बैठ के बात कर लीजिए। मियाँ साहब चाय के कप पे मिलते हैं, चले वहां बैठते हैं, भाई मुझे शक है, ये चक्कर है, आप बताइए। वो अशिया तो शक यकीन में बदल जाएगा या वो नहीं, फिर इस पर ट्रस्ट भी कीजिए। देखिए इन मामलात में इत्तकुल्ला, दो तकवों के बीच में अल्लाह ने खुतबा निकाह रखा है सूरह निसा की पहली आयतों में, तो जासूसी करना दूसरों से पूछना नहीं, रियलिस्टिक नहीं। और उनसे पूछ लीजिए अगर आपको कोई दूसरी लड़की पसंद है तो आप क्या चाहते हैं, मुझे छोड़ के उससे शादी करनी है या मुझे भी रखना है उसको भी रखना है। बहुत सारे मसलों का हल कम्युनिकेशन है, ठीक है। अल्लाह ताला सबको आजमाइशों से बचाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।